सुबह उठते ही खांसी आती है, हो सकता है ये नॉर्मल ना हो। अगर आपको भी सुबह उठते ही 5 से 10 मिनट तक लगातार खांसी आती है, तो इसे सिर्फ मौसम या ठंडी चीज़ों की वजह समझकर इग्नोर मत कीजिए। कई बार ऐसा एलर्जी की वजह से हो सकता है, कई बार एसिड रिफ्लक्स की वजह से होता है और कुछ लोगों में ये अस्थमा के स्टार्टिंग सिग्नल्स भी हो सकते हैं। अगर आपकी खांसी रोज़ होती है, उसके साथ-साथ सांस फूलती है, सीने में जकड़न रहती है या फिर सीटी जैसी आवाज आती है, तो बिना देर किए डॉक्टर से सलाह लेना जरूरी है। याद रखिए, हर मॉर्निंग कफ अस्थमा नहीं होती है, लेकिन बार बार होने वाली खांसी को नॉर्मल मान लेना भी सही नहीं है। क्या आपको भी सुबह उठते ही खांसी आती है? कमेंट में यस या नो जरूर लिखें।